हेलो एवरीवन, आप लोग का स्वागत है घर में। एंड आज आया मैं फिर से असल मल्टीमीडिया में एक 40,000 के आसपास का पीसी बिल्ड करने के लिए। ये जो पीसी बिल्ड होना है मेरा, इसमें आप टेलीविजन गेमिंग हो गया या एडिटिंग आराम से कर सकते हैं। एंड ये सारा जो कंपोनेंट का जो कोटेशन है कस्टमर खुद चूज करके लाए थे। तो इसमें पहला जो कंपोनेंट है वो इस्तेमाल करने वाले हैं वो है H410M S2 गीगावाट की तरफ से आने वाला काफ़ी बजट मदरबोर्ड है। एंड आपको ये किस में वीडियो देख रहे हैं, अगर इसका लेटेस्ट प्राइस जानना होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे देंगे, आप वहाँ जाकर चेकआउट कर सकते हैं। एंड जो हमारा सेकंड कंपोनेंट है वो हमारा प्रोसेसर है, जो कि इंटेल की तरफ से आने वाला है 10400 है। तो पुराना मॉडल हो गया पर अभी भी काफ़ी कैपेबल है ये गेमिंग एडिटिंग करने के लिए, एंड काफ़ी बजट में आ जाता है। हम जो ग्राफिक्स कार्ड यूज़ करने वाले हैं वो MSI की तरफ से आने वाला GTX 1650 है। एंड 4GB DDR6 में आता है। काफ़ी पॉपुलर ग्राफिक्स कार्ड है एंड काफ़ी बजट में आ जाता है। एंड इसमें हम जो रैम इस्तेमाल करने वाले हैं 3200 मेगाहर्ट्ज का GSK की तरफ से आने वाला 8GB का है। एंड इसमें 2 स्लॉट है, तो आप फ्यूचर में 8GB और बढ़ा सकते हैं। एंड इसमें विंडो के लिए इस्तेमाल करने वाले हैं BX 500 500GB का SATA SSD, जो कि हमारा 500GB में है। एंड सभी कंपोनेंट को पावर अप करने के लिए हम इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं कूलर मार्क की तरफ से आने वाला 450 वाट का पावर सप्लाई। ये 80+ ब्रॉन्ज के साथ आता है। इनसे 5 ईयर की वारंटी आता है एंड काफ़ी अच्छा पावर सप्लाई है। इसमें आप 2060 1660 सुपर जैसे ग्राफिक को आराम से पेयर करके चला सकते हैं। कैबिनेट इस्तेमाल करने वाले हैं, काफ़ी खूबसूरत कैबिनेट है। एंड इसमें आगे में 3 फैन है, पीछे में 1 फैन है। एंड इसका जो मॉडल है एंटी स्पोर्ट की तरफ से आने वाला 170 TG। यानी 4 फैन के साथ आता है। इसमें आगे में भी ग्लास है और साइड पैनल भी ग्लास है। ये भी काफ़ी बजट रेंज में आने वाला है। एंड इसका जो सारा कंपोनेंट का लिंक होगा नीचे हम दे देंगे। और अगर एसएल मल्टीमीडिया को बाय करना होगा तो उसका भी जो गूगल मैप का लोकेशन होगा वो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। और अपना व्हाट्सअप नंबर होगा वो भी हम डाल देंगे, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। चलिए सारे कंपोनेंट को हम असेंबल कर लेते हैं, देखते हैं फाइनल लुक क्या आता है।
तो फाइनली हमारा ये सिस्टम है जो कि हमारा रेडी हो चुका है और इसमें हमारा इधर विंडो चढ़ रहा है। तो हमारा इसमें ये हमारा विंडो चढ़ रहा है, ये सिस्टम हमारा रेडी हो चुका है एंड इसका जो लुक कुछ इस तरीके के साथ है। इसमें आगे में आपको 3 फैन मिल जाएगा एंड पीछे में आपको एक फैन मिल जाएगा, टोटल 4 फैन कैमरा में इनबिल्ट आता है आपका। इसमें आगे पोर्ट की बात करें तो यहाँ पर हमारा पावर ऑन ऑफ का बटन USB 3.0 का और 2 हमारे USB 2.0 एंड एक माइक और एक हेडफोन का जगह मिल जाएगा। यहाँ पर रिस्टार्ट बटन मिल जाएगा एंड ये जो इसका जो 4 फैन है वो LED, आप इसको कलर चेंज कर सकते हैं, ये फिक्स रहेगा इसी तरीके से। एंड ये थोड़ा बजट में आता है एंड का प्राइस आपको 3000 या उससे भी कम में मिल जाएगा। जो लिंक होगा उनसे डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। तो कैसा लगा हमारा वीडियो, आप अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अगर आपको इसी तरह का पीसी भी बिल या चाहिए होगा तो नीचे हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। एंड अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।